हाँ जी भाई लोग आप सब रेडी हैं? एक मिनट मुझे जरा ऑर्गेनाइज कर लेने दें। जब आप यस करोगे तो फिर आगे। यस से जी, यस से हम कहें। यस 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 और थोड़ा आगे सर, आगे थोड़ा बढ़ जाए। सही, आप थोड़ा आगे देर दें, आगे से ना हो जाए। यस सर, आगे सुना, आगे से ना हो जाए। यस कहाँ जा रहे सर आप? एकदम से थोड़ा नीचे रख दीजिए जी सर। कट कर दें। हाँ जी बेटा रेडी है? वन टू बिस्मिल्लाह सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Excellencies, especially the excellency of the ambassador of Iran and members of the diplomatic community, friends, ladies and gentlemen, assalamu alaikum. It's a great privilege and honor for me to inaugurate this exhibition of calligraphy and our holy book, Quran Sharif. And I must thank the embassy of Iran, who they have been very kind, and they have done all this exhibition in a very short time, and it's really very fascinating. And I was told that the excellency, the ambassador, and the Khana-e Farang, they have been very kind. They accepted our request. And today we'll be seeing the historic Quran Sharif, which had been handwritten about 600, 800 years before. And I think this is going to be one of the most important event of our Golden Jubilee celebration of constitution. As you all know, that 1973, Pakistan was given constitution unanimously by then National Assembly, and it was the government of Shahid Zulfiqar Ali Bhutto, Pakistan People's Party, and all other parties who had the differences. But on this very point of approving and bringing about a constant constitution, that was a really something which was unbelievable at that time. But they made it possible because they all believed in a constitution, in a rule of law. And so we are celebrating this Golden Jubilee, and on 10th of May there are other we are going to hold an international conference in the National Assembly Hall, and I'm sure that the main object is to make our generation, the coming generation, the schoolboys, the children, aware, giving them the awareness that the constitution is the only binding force we have in this country, and that binding force is very important, and to unite our all the federating units. So I think we have started. We are having this exhibition on 27th of Ramadan, which is very important because Quran was revealed on 27th of Ramadan,
and so as the Pakistan came into being on 27th of Ramadan. So this is a great coincidence, and this is the right day to have the display of our Quran books. And once again, I'm grateful to Your Excellency for having been on supporting and arranging all this in a very short time. Thank you very much. تشکر میکنم از جناب آقای راجا پرویزشف رئیس محترم پارلمان پاکستان به خاطر این ابتکار فوق‌العاده‌ای که در ماه مبارک رمضان داشتن و توصیه فرمودن نسبت به برگزاری این نمایشگاه قرآن کریم و همچنین تشکر میکنم از همه پرسنل خیلی خوب و فعالی که در برگزاری این نمایشگاه ما رو یاری کردن. Honorable Speaker, National Assembly of Pakistan, ambassadors, esteemed members of National Assembly, ladies and gentlemen, I extend my gratitude to Honorable Raja Parveez Ashraf, Speaker of National Assembly of Pakistan, for this extraordinary step which has been taken in the holy month of Ramzan. And also I would like to thank to the staff of the National Assembly for this initiative. پیام این نسبت ارزشمند و زیبای خطی قرآن به ما میدهد علاقه و عشق عمیق و ماندگار کاتبان این نسخ است که هرچه از هنر در نزد خود داشتند در نگارش قرآن کریم به کار گرفتند. This exhibition shows the deep love and affection of all the calligraphs who had written the manuscripts with their deep love and fondness to the Holy Quran. همت همه ما به عنوان یک مرد مسلمان آن است که نقش قرآن کریم این کتاب هدایت و بشارت و مایه سعادت بشر را در زندگی خود برجسته سازیم و برگزاری این نمایشگاه در ماه مبارک رمضان که بهار قرآن کریم است در حقیقت در همین راست است. As the role of the Holy Quran in our lives, the book of guidance and book of success and blessing for us. And these days are the spring of Quran, and it have a significance in our lives. بار دیگر مراتب تشکر خود را از ریاست محترم مجلس و همچنین برگزار کنندگان این نمایشگاه و اهتمام جدی رایزنی Once again, I thank you. As thanks, I extend my thanks to the Honorable Speaker, all the organizers, and to the Cultural Consulate of the Islamic Republic of Iran for their efforts in this regard. बारीक सुई से इन्होंने बारीक धागे से सिया है और सम पेपर चार को मत सेंसिटिव तो अगर आप उनको हाथ में लेंगे वो ऐसे छोटे छोटे बुरबुरे होंगे इसलिए अब ये इसमें से सह सकता था इसलिए उनको बारीक सुई से बारीक धागे से सिया है और ये माइंड हो सकता है आगे ले जाए आगे सर एक जो थोड़ा मोबाइल थोड़ा सा पीछे करें पीछे हां जी सब खुलो सर सामने और ये देखिए यहाँ पे उम्र है इसमें जो है ना साइड से सिर्फ न्यूज के पास के नियम देखिए यहाँ से बाइक
हैं इस वक्त खानम बाजी के साथ, तो ये थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे ये सारी तफसीलात के हवाले से, तो बाकी बाद में इनसे तफसीली इंटरव्यू करेंगे। अभी मैं स्विच करूँगा कैमरा ताकि आप खानम बाजी की आवाज़ें और साथ में डिस्क्रिप्शन और कुरान पाक की तस्वीरें मिलें। जी बताइए। ये सबसे ओल्ड नुस्खा है, 7वीं सदी हिजरी से ताल्लुक़ रखता है, 660 हिजरी कमरी। अच्छा, ठीक है। और जो है ये आप देखेंगे इधर साइडों से जैसे कीड़ा खा रहा था, इसको हमने मुख्तलिफ केमिकल्स यूज़ करते हुए इसको सेव करने की कोशिश की है। यहाँ पर ये जो आप देख रही हैं तो ये ज़्यादातर ये जो एलिमिनेट हुआ हुआ है, ये ब्राक ब्राक जैसे चमक रहा है, ये सारा सोना है। अच्छा। प्योर सोने से ये जितना भी ये लगा हुआ है ये सब सोना है, प्योर सोना। तो इन्होंने आप यहाँ पे तकरीबन हमारे पास 500 नुस्खे हैं सिर्फ कुरान करीम के। अच्छा। उनमें से हमने 200 नुस्खे यहाँ पे प्रेजेंट किए हैं जो कि मुख्तलिफ काइंड ऑफ पेपर्स पे, मुख्तलिफ राइटिंग स्टाइल में यहाँ पे आप देखेंगे। काइंड ऑफ पेपर्स में यू कैन सी ओवर देयर अस्वानी पेपर, समरकंदी पेपर, कश्मीरी पेपर, शाहबादी पेपर, ये कश्मीरी पेपर है। अच्छा, ठीक है। और जो है ये सादा है और नोए कागज़, इसका कन्फर्म नहीं हुआ जो आप कहते हैं कश्मीरी पेपर है, इसका क्या मतलब होता है? ये देखिए जिस तरह कुछ चीज़ों के ब्रांड होते हैं ना, कपड़ों के या चीज़ों के ब्रांड होते हैं, उस ब्रांड से आपको अंदाज़ा होता है कि इसकी जो है वर्थ कपड़े की क्या है, या उस चीज़ की वर्थ का पता चलता है कितनी अच्छी है कितनी जो है वो कम कीमत। इसी तरह जो पेपर जहाँ पे बनाया गया तो उस एरिया के नाम से, जिस तरह हम पाकिस्तान तो पाकिस्तानी कहना ही, तो जिस एरिया में ये बना हुआ है उस एरिया के नाम से ये मारूफ है। और इसके अलावा उस दौर में क्योंकि कोई इनके पास फैसिलिटी नहीं थी, जिसका मीडिया भी बहुत फाल है, प्रिंट मीडिया है, तो वो प्रिंट के लिए उनके पास रिसोर्सेज हैं, और रिसोर्सेज की कमी की वजह से वो खुद बनाते थे। अभी ये यहाँ कितने नुस्खे डिस्प्ले हैं? ये 200 है। और टोटल कितने हैं हमारे पास बैक एंड पे सेव? कितने? 500 सिर्फ कुरान पाक के। सिर्फ कुरान पाक के। ओवरऑल हमारे पास मोर देन 17,000 मुख्तलिफ किताबों के भी पुराने टॉपिक्स पे, लिथोग्राफी बुक्स भी हैं हमारे पास, लिथोग्राफी कुरान भी आपको मिल जाएंगे। लेकिन यह है कि जो लिथोग्राफी बुक्स होती हैं वो एक और होती हैं, जो हैंड राइटिंग होती है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, स्पेशली जो खताब होती है वो इसकी अहमियत को समझ सकते हैं। तो ये जितने 200 इधर डिस्प्ले हैं वो सारे हैंड रिटन हैं, हाथ के लिखे हैं? बुक इसमें नहीं है, सब कुछ हैंड राइटिंग में। ओके, लवली। इसमें कुछ तफासीर भी हैं। अच्छा। कुरान करीम के साथ साथ इन्होंने तफासीर भी डिफाइन की हुई हैं, कुछ में आप देखेंगे कि उसमें इन्होंने साइड्स पे जैसे यहाँ पे ये देखें थोड़े हाशिए में इन्होंने इसकी बाज़ दफ़ा सूरत की अहमियत को बताया जाता है, बाज़ दफ़ा इनके किनारों पे आप देखें ये छोटा छोटा इन्होंने लिखा हुआ है, इधर जो है ना एक छोटा सा क्ल्यू दे दिया जाता है, अब ये सूरत शुरू हो रही है उसके जो है क्या वजह है, क्यों है, कब नाजिल कब हुई, क्यों इसको मक्की सूरत क्यों कहते हैं, मदनी क्यों कहते हैं, इसमें यहाँ पे ये डिटेल थोड़ी थोड़ी बताई है। बाद में जो है साइड पर तफासीर हैं, अगर आप देखेंगे ये जितना भी ये गोल्डन कलर में है ये सारा गोल्ड है, और ये इसमें आप जो देख रहे हैं ये डिफरेंट कलर्स हैं, या इसके अंदर फूल में कुछ कलर देख रहे हैं। अच्छा। तो ये सारे के सारे जो है ना प्रीशियस स्टोन्स को क्रश करके उनको इन फॉर्म में यूज़ किया गया है। ओ, अच्छा। हाँ जी, ये डिफरेंट इस पे भी देखेंगे, अब ये देखें कितना नाजुक से इन्होंने फूल बनाए हुए हैं इसके अंदर, ये जहाँ पे ये अहद के चार दोनों तरफ लिखे हैं। हाँ, साइड पे देखें कितने बारीक फूल हैं, तो ये जो ये भी डिफरेंट स्टोन्स को क्रश करके उनके जो है पाउडर को इंक फॉर्म में यूज़ किया है इन्होंने। क्योंकि कुरान पाक पे लिखना होता है तो इसलिए बड़ा इंक जी, क्योंकि वो डायरेक्ट इसको यूज़ करेंगे तो सोना जैसे है वो गर्म यूज़ करेंगे तो जल जाएगा पेज, अगर वो ठंडा यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली इसके अंदर कुछ ना कुछ मैच करेंगे, तो ताकि वो इसके अंदर रह भी जाए, जलाए भी ना पेज को। ठीक है। और बाज़ दफ़ा आप देखेंगे इतने नाजुक किस्म के दीवार के साथ, अच्छा ठीक है, इतने नाजुक किस्म के वहाँ पे जो है नुस्खे हैं वो इधर इसलिए रखे कि शायद कम लोग उस तरफ रहेंगे, ज़्यादा उनकी वजह तो वो इतने पेपर उनकी बाइंडिंग भी सही नहीं है और वो पेपर बहुत नाजुक है। अच्छा ठीक है। अगर उनको हाथ लगाते हैं तो वो जो है ना बुरबुरे होकर नीचे गिरना शुरू हो जाते हैं। ऐसे ही, हाँ ऐसे ही, मैं वही देख रहा था पेपर इतने नाजुक, अगर आप पलटें भी तो टूट जाते हैं ना पेपर। ये वाला नुस्खा था एक बताइएगा, ये वाला तफसीर है, ये तफसीर है मुख्तसर तफसीर के साथ है, और साइड में ये देखिए पहले ये कुरान पाक है और उसके नीचे तर्जमा है,
मुश्किल अल्फाज का तर्जमे के साथ फिर दूसरे हाशिए में ये तफसीर है, तफसीर के बाद ये तीसरे हाशिए में मुल्क के अल्फाज की फिर माइनिंग बताई गई हुई है। अच्छा अच्छा ठीक है, ये पुराना अंदाज है तफसीर का। जी पुराना अंदाज है, क्योंकि उनके पास पेपर की कमी थी ना, पेपर की कमी की वजह से वो जितना जितना उसको यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे तो फिर भी स्पेस बनी हुई है, बाज ऐसे नुस्खे भी हैं जहाँ पे पेज एंड हो रहा है उसके कोने पे भी आपको अल्फाज नजर आएंगे। यू कैन सी ओवर देयर, ये देखें सूरत राद इस्म लिखा हुआ है, इसमें सूरत ठीक है। ये उनके पास जगह नहीं थी जी। वो डिज़ाइन भी करना चाह रहे हैं जो राइटर हैं, ठीक है, डिज़ाइन भी करना चाह रहे हैं, तफसीर भी लिखना चाह रहे हैं, अपने मोहब्बत को पूरा इधर शो करना चाह रहे हैं, लेकिन जगह नहीं बची तो उन्होंने ऊपर कोने वो इसी आखिरी लम्हे पे भी उन्होंने वो लिखा है। अगर के अल्फाज पूरे नहीं आए लेकिन फिर भी उन्होंने पूरा करने की कोशिश की। ठीक है, चलें भाजी आपका बहुत शुक्रिया। सिर्फ ज़्यादा खूबसूरत है इसको आप करें, ये देखें यहाँ पे जो है ये मुख्तलिफ स्टोन्स को क्रश करके उनके पाउडर को इंक फॉर्म में यूज़ किया है, और ये जो जितना भी गोल्डन है वो प्योर गोल्ड है जी। कलर डिज़ाइन जो है वो क्रश स्टोन को पाउडर को इंक फॉर्म में यूज़ करके भी किया गया है, और ये गोल्डन जितना भी है ये सारा प्योर गोल्ड है। इधर भी आप देखेंगे प्योर गोल्ड से डिज़ाइन बना हुआ है, और जितने कलरफुल चीज़ें हैं तो वो डिफरेंट क्रश स्टोन है। उस तरफ भी ओवर देयर यू कैन सी देयर, वहाँ पे भी जो ब्लू है वो भी क्रश स्टोन है, उसकी ज़मीन बना के उसके ऊपर सोने से इन्होंने फूल बनाए हुए हैं। अच्छा चलें, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, ये मैं खड़ा हूँ तस्वीर के पास, ये हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के रोज़े मुबारक की तस्वीर है, और ये बेसिकली फैसलाबाद से हैं कमर साहब आर्टिस्ट हैं, दोनों ने ये कुरान पाक के 30 के 30 पारे लिखे हैं तस्वीरी शक्ल के अंदर, तो ये मैं आपको करीब से दिखाता हूँ। अच्छा ये तस्वीर है जी, और अब मैं इसको आपको करीब में ले कर चलता हूँ इसके ऊपर। रोजे में लिखा है कमर सुल्तान, ईरान में शिरकत भी करते थे, ये फैसला और इन्होंने पता नहीं ये देखिए जनाब सारे के सारे 30 के 30 पर लिखे हैं।